थे सब इसके ऊपर से। जैसे ये हो गया, ये जहाज है, देखो ये बम गिरा दिया इस पे भी गिरा गया है, एक्स्ट्रा जा रहा है मारने उस पर। एक जहाज को डुबाने के लिए 4 जहाजें लौट थी। एक नीचे से पेंदी पे मारेगी, एक ऊपर से, एक दाहिने से, एक बाएं से। हाँ, अमेरिका की नौसेना से बरस कर रहे थे सब। उनको थोड़ा पता था हमारे जापान से कोई दुश्मनी नहीं है, वो इतना भयानक मार देगा आके। देखो अभी इसको इतना बुरा घेर के मारे हैं सब ना।